हेलो जय हिंद दोस्तों, कैसे हो। वीडियो में इस बार गार्ड वाले बोगी बना रहा हूँ जो माल गाड़ी ले जाती है। और इसमें पता करना है, आप लोगों का बहुत कमेंट आ रहा था कि भाई इसमें टॉयलेट और लाइट वाइट का सुविधा होता है कि नहीं। तो आपके सामने है, तो देखते हैं। एक मिनट, पीछे से, सामने से गेट बंद था तो पीछे से जा रहा हूँ। अंदर से गेट, दो दरवाज़ा होता है ना। सामने हमारे एक बहुत बड़ी केबिन दिखाई दे रही है, देख सकते हो। एक चेयर है, एक टेबल है जो लोहे का है। और इसमें ना कोई टॉयलेट के लिए सुविधा दिया गया है, ना कोई लाइट वाइट है, बस प्रेशर है टॉयलेट है, देख सकते हो। टॉयलेट का सुविधा इसी में दिया गया है यार। लाइट का सुविधा, लाइट